ये है भारत का तोता जो काफी ज्यादा समझदार और होनहार है। और ये है पाकिस्तान का बर्फीली पहाड़ियों में रहने वाला तोता। भारतीय बोले हमारे तोते जैसा कोई भी पक्षी नहीं, और पाकिस्तानी बोले नहीं नहीं, हमारा तोता ज्यादा बेहतर है। तय हुई एक महा आकाश रेस। भारत के तोते ने खाई रेस से पहले बहुत सारी ताजी सब्जियां, और पाकिस्तान के तोते ने खाया बहुत सारा मटन, बिरयानी और मछलियां। दोनों तोते आकाश में उड़ान भरने के लिए बिल्कुल तैयार थे। भारतीय बोले ये देखो हमारा तोता तो आज बहुत जोश में लग रहा है, यही जीतेगा। और पाकिस्तानी बोले नहीं नहीं, ऐसे कैसे जीत जाएगा, हमारा तोता जीतेगा। रेस शुरू होती है और दोनों ही तोता अपनी पूरी ताकत लगाकर उड़ान भरते हैं। दोनों में से कोई भी नीचे उतरने के लिए तैयार नहीं है। अब फैसला आप लोगों के हाथ में है। अगर चाहते हो भारत का तोता जीते तो सब्सक्राइब करो, और अगर चाहते हो पाकिस्तान का तोता जीते तो